सो गाइज पॉलिना के घर हम पहुंच चुके हैं और ये है उनका घर. दिस इज वेयर आई एम स्टेइंग टुडे एंड दिस इज पॉलिना माय होस्ट एंड आर्या ऑफ कोर्स. जैकेट आप आते हैं जब भी पहन के ना तो आप बाहर खोल दीजिए. जैसे गेट से आप एंटर करो तो बगल में बना होता है जैकेट्स डालने का. Because in India we have connection with all the neighbors who are living. It's like all families living all in a one colony. गाइज आपको एक चीज़ दिखाता हूँ. पॉलिना का ये आर्ट है. इनका ये नया रूम कंस्ट्रक्ट हो रहा है और इनके फादर ज़्यादातर काम इसमें जो आप देख रहे हैं इनके फादर ने करा है आगे पीछे सब तरफ. और ये पूरा रूम का डेकोरेशन और इस तरफ जो आप देख पा रहे हैं ये पॉलिना ने बनाया है पूरा. बहुत अच्छी आर्टिस्ट हैं ये. इनका मैंने बहुत सारा इमेजेस इनका पिक्चर्स देखा है और आपको आगे अंदर और भी दिखाता हूँ. इसको व्हाट वी कॉल ऑसम ज़द्रोवो. ज़द्रोवो मीन्स ऑसम in Russian. Zdrovo. Very nice. Zdorova. Yeah. तो मेरा रशियन अच्छा नहीं है इसलिए मैं बोल नहीं पा रहा बट अमेजिंग. और यहाँ पर हम रुके हुए थे. And one more thing. This is Paulina. इनका पिक, इनके बचपन का पिक. सो फाइनली इट्स टाइम टू से गुड बाय और अब हम जा रहे हैं बस स्टैंड की तरफ. पॉलिना मुझे गाइड कर रही हैं बस स्टॉप तक. हर 15 मिनट पर अजोवो से ओम्स्क के लिए बस जाती है. एवरी 15 मिनट्स वी हैव बस फॉर ओम्स्क. 15 मिनट्स. रास्ते में बहुत सारे आवारा कुत्ते थे उसके लिए पॉलिना ने स्टिक लिया. हैव यू टेकन द स्टिक फॉर द डॉग्स? I don't listen. What? Have you taken the stick for the dogs? No, I. Oh, bag for the dogs. Yes. She does like this. मतलब ये ऐसे ऐसे बैग से ही मार के कुत्तों को साइड I take back only for dogs. ओह इन्होंने बैग लिया है सिर्फ कुत्तों से बचने के लिए. ओके. पॉलिना एक बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन शेयर करी थी जो मैं आप सबके साथ शेयर करता हूँ. वर्ल्ड वॉर 2 के पहले बहुत सारे जर्मन लोग मॉस्को और जो यूरोपियन एरिया से सटा हुआ पार्ट है रशिया का वहाँ रिसाइड करते थे. लेकिन जब वर्ल्ड वॉर 2 शुरू हुआ तो ये जो जर्मन लोग थे उनको वहाँ से हटाकर ये साइबेरिया का पार्ट है ओम्स्क इस तरफ और इसके इर्द गिर्द एरिया में सब बस गए थे. तो ये कई बार जर्मन विलेज के नाम से भी जाना जाता है. अब तो नहीं, पहले जाना जाता था. और पॉलिना बता रही थी कि उस तरफ कुछ घर इस एरिया में जो कुछ कॉटेजेस जो हैं आज भी मतलब द पीपल लिव देयर. Yes, yes. ओह एंड बहुत सारे लोग सेटल्ड हैं और यहीं रहते हैं. स्कूल में फूड कोर्ट्स में रेस्टोरेंट्स में कई बार मेन्यू जो है जर्मन में होता है. अब ये कम हो गया है लेकिन पहले ज़्यादा होता था तो इसको जर्मन विलेज के नाम से भी जाना जाता था. इस तरफ आई एम सॉरी दिख रहा है आपको शायद. हाँ ये वाला ये रशियन वाइन शॉप भी है और यहाँ पर वाइन बनाया भी जाता है. तो लिक्योर शॉप है ये. No, only beer. ओनली बियर? Yes, yes. ओके. तो बियर बनता है, विस्की रम वोडका नहीं, सिर्फ बियर. और यहाँ से आप खरीद भी सकते हैं. तो अजोवो जब आए तो आपको मन करे यहाँ से लेना. पॉलिना लेती है कभी कभी समटाइम. इज इट गुड? Yes, yes. दैट्स गुड. सो आप ट्राई कर सकते हो, काफ़ी अच्छा है क्योंकि यहाँ के लोकलाइट बता रही हैं. अजोवो का एकमात्र होटल और रेस्टोरेंट ये है, ये पीछे वाला एरिया. और यहाँ का एकमात्र बैंक ये है, रेड वाला जो बिल्डिंग है सामने, ये यहाँ का बैंक है. और इस तरफ एक स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स है जो ज़्यादातर सीनियर स्पोर्ट्स पर्सन के लिए है. रेस्ट रेसिडेंशियल बिल्डिंग और एक ग्रेवयार्ड. और बस चलते चलते हम
आ गए हैं पॉलिना की स्कूल के पास। यहीं पर ये पढ़ाती हैं और ये बता रही थी कि जो बिल्डिंग का डिज़ाइन है वो टिपिकल रशियन स्कूल का डिज़ाइन सारे बिल्डिंग्स का ऐसे ही होता है। इज इट सो? ऑल स्कूल्स हैव सिमिलर डिज़ाइन, Yes, yes. सिमिलर कंस्ट्रक्शन। या तो सारे स्कूल आपको एक जैसे दिखेंगे। अच्छा, रोड पे चलते हुए ना मैं बार बार इस तरफ चल रहा हूँ क्योंकि उधर से आने वाली गाड़ी इस तरफ से आती है, क्योंकि यहाँ पर लेफ्ट हैंड ड्राइविंग है। थोड़ा सा समझने में समय लगेगा। यहाँ का एडमिनिस्ट्रेटिव बिल्डिंग है ये अज़ोवो का। करीब 2 फीट बर्फ कहीं कहीं पर जमा है। इस तरफ चारों तरफ। दिस इज सेंटर, सिटी सेंटर। Yes. या और इसी एरिया को कहते हैं हम सिटी सेंटर। ये पूरे City, but village. अज़ोवो सेंटर, Village, yeah. विलेज सेंटर। Building. I will get to know. Yeah, Okay. railway. Bye bye. See you Yeah, once see again. you. Okay. Take care, and whenever you come to India, let me know. Okay. Okay. And go safely. Okay. Yes. Of Bye course. bye. Have a good trip. Thank send, you. Send me Oh yeah, message. I'll send you pics. Picture. Front one or? Okay. Bye bye. Let's sit there. इस मिनी बस से मैं आया यहाँ पर। कोई पैसा नहीं मांगा, मुझे समझ में नहीं आया। मैंने ड्राइवर से पूछा, उसको भी उतना समझ में नहीं आया। फिर मैं इधर आ गया। पीछे ओम्स का रेलवे स्टेशन है इस तरफ। ये रहा रेलवे स्टेशन और रेलवे स्टेशन के सामने यानी कि मेरे पीछे ये लेनिन टावर है। आपको धूप से ठीक से दिख नहीं रहा होगा। फ़िलहाल तो मैं मारिया से मिलने जा रहा हूँ क्योंकि वो रेलवे स्टेशन के पास में है, लेकिन मुझे समझ में नहीं आ रहा कहाँ पर है एग्जैक्टली। तो लेट मी चेक। शायद उस तरफ मुझे लाल गाड़ी उनकी खोजनी होगी। तो जब भी अगर आपको जाना हो अज़ोवो तो सामने इस तरफ रेलवे स्टेशन है, इस तरफ बसेस जाती हैं। वो सामने से आपको मिनी बस मिल जाएगी। आप लैंडमार्क याद रख सकते हैं, लेनिन टावर। और मुझे फ़ोन निकाल कर पॉलिना को मारिया को पूछना पड़ेगा कहाँ पर है एग्जैक्टली। इस समय मैं ट्रेन टिकट काउंटर के पास जा रहा हूँ क्योंकि आज रात का ट्रेन बुक करना है नोवोसिबिर्स्क का। मारिया आ चुकी हैं और उनके साथ मैं जा रहा हूँ। ये सारे टिकट काउंटर्स हैं जहाँ पर आप ट्रेन टिकट बुक कर सकते हैं। What time? 9? 9:30, after 9 or 9:30, or maybe after that, any time will do. I think 9:30 will do. What do you say? 9:30? I didn't saw 9:30. 9? It was 9? It was 9 and 7. Then 9 will do. Isn't it? Let's go. Which side will do? This one? गाइज, टिकट के लिए आपको एक पासपोर्ट चाहिए होगा अपना। और Хорошо, спасибо. और है मैम There is some electronic system. प्रॉब्लम। No, there is electronic system to ask you to buy ticket. I didn't know that. इस सिस्टम से हमें We need Ticket. some ticket to buy ticket. like bank, we need count coupon number.
एक्चुअली ये एक सिस्टम है जिसके थ्रू आपको पहले रिसिप्ट लेना पड़ेगा जैसे बैंक में होता है, और उसके बाद आपको एक स्लिप मिलेगा। ये स्लिप है A160, और अब आप जाकर टिकट ले सकते हो। तो यहाँ पर एक प्रोसीजर है जो आपको फॉलो करना पड़ेगा। 160 हमारा नंबर है, A160, और इस तरफ ऊपर में डिस्प्ले हो रहा है जैसे बैंक्स में होता है। अभी A96 पर ये ब्लिंक कर रहा है, हालांकि थोड़ा तेज़ से मूव कर रहा है, लेकिन स्टिल अभी समय लगेगा। और ये पूरा जो ओम्स का रेलवे स्टेशन है, आपको मैं साइड से दिखाता हूँ ये है कैसा। उस तरफ डिस्प्ले काउंटर है, ये सारे विंडोज़ हैं जो कि बुकिंग के काम में आते हैं, और उस तरफ ऊपर वेटिंग लॉन्च है दैट साइड, और इस तरफ आपको यहाँ पर से पहले टिकट लेना पड़ेगा ताकि आपका नंबर लग सके। Guess what? What's that? Railway station. Oh yeah, beautiful railway station. Guys, अब मैं मारिया के साथ हूँ। ट्रेन का टिकट हो गया। 9:45 का ट्रेन है नोवोसिबिर्स्क का। सुबह 7:45 इज द अराइवल टाइम, और 7 अराइवल टाइम है। और टिकट मैं आपको दिखाऊंगा, पीछे गाड़ी में भी रखा हुआ है। जब मैं स्टेशन पर आऊँगा तब आपको दिखाऊंगा। 1300 रूबल्स में मेरे को टिकट मिला। लोअर बर्थ और इट वॉज अपर बर्थ? I don't remember. Okay. I think ओके, because it's cheaper. ओके। सो टिकट 1300 रूबल का था, और अब हम जा रहे हैं। हमारे मुझे कहीं तो लेकर जा रही हैं, डेस्टिनेशन पे पहुंच के पता चलेगा। और चीज़ें काफ़ी आसान हो गई हैं इनके कारण। ओम्स को देखना या फिर ट्रांसपोर्टेशन, टिकट कराना, कहीं पर भी दिक्कत नहीं हुआ किसी भी तरीके का, और काफ़ी स्मूथली ये ट्रिप अभी तक जा रहा है।